देख सकते हैं आप, सारी लीची बंदरों ने ख़त्म कर डाली है। बस इतनी सी जो बची है वो बची है। इसे बचाने के प्रयास में हैं हम लोग कि यही इतनी बच जाए। इतनी ही और उस तरफ लगी हुई है दूसरे साइड। देखिए कितना हम लोग इसको बचा पाए।